तो गाइस ये खड़ी हमारी पल्सर N160 और यहाँ पे इसकी चेन की हालत देख सकते हो कितनी ख़राब कंडीशन है। देखो इतनी ख़राब, फिर लोग बोलते हैं कि चेन मेंटेन नहीं रहती। अगर ऐसी रही ना भाई, देखो मैंने दूसरी बार ये चेन सेट डलवाया है और तीसरी बार भी मुझे डलवाना पड़ेगा बहुत जल्द, अगर ऐसी हालत रही तो। इसलिए भाई इसे मेंटेन करो। मैं भी अभी जाऊंगा चेन क्लियरर और चेन ल्यूब दोनों लगाऊंगा, क्योंकि चेन ल्यूब अगर आप अकेले लगाते हो तो इसकी वजह से इसकी चेन ख़राब हो जाएगी। तो दोनों साथ में यूज़ किया करो।